बेटा हर रोज दरवाजे पर खड़ा होता था। आंखें बस एक शख्स को ढूंढती थीं, पर जिसे वो देखना चाहता था वो कभी लौट कर नहीं आया। घर के उस पुराने दरवाजे से उसे हर दिन उम्मीद रहती थी कि शायद आज वो लौट आएंगे, हंसते हुए, उसे गले लगाते हुए। हर शाम वो वहीं बैठा रहता, उसी उम्मीद के साथ। माँ पूछती थी, किसे देख रहे हो बेटा? और बेटा सिर्फ मुस्कुरा कर कहता, पापा को। लेकिन आज 3 साल हो गए हैं और वो दरवाजा आज भी उतना ही खामोश है जितना उस दिन था जब पापा गए थे, पर लौटे नहीं। अगर आप भी किसी का इंतजार कर रहे हो तो एक बार कमेंट में लिख देना, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ।